नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल एच के आयुर्वेदा पर। दोस्तों आज एक ऐसा नुस्खा बताने जा रहा हूँ जो कि कफ वाले खांसी के अंदर बेहतरीन इसके रिजल्ट है। मैंने बहुत से लोगों पर इस्तेमाल करवाया। जो लोग कहीं से भी ठीक नहीं हुए ना दोस्तों, कहीं से भी ठीक नहीं हुए हैं, वो इस दवाई ने ठीक किया। उनको मेडिकल में, हॉस्पिटल में एडमिट रहे हैं, उनको इंजेक्शन लगे है, उसके बावजूद भी वो ठीक नहीं हुए। मेरे बनाए हुए इस नुस्खे से सिर्फ 10 दिन में ठीक हो गए। ठीक है दोस्तों, तो इसको बनाने के लिए आपने क्या करना है, 1 ग्राम लेनी है आग के दूध में बनी हुई श्रृंग बसम। ठीक है दोस्तों, ये मैंने बना के रख रखी थी आग के दूध में श्रृंग बसम। आप वीडियो देख सकते हो, मैंने डाली हुई है। उसके बाद 21 बार शुद्ध की हुई गंधक। ठीक है दोस्तों, 21 बार शुद्ध की हुई गंधक, ये देख सकते हो हमने खरल में डाल लिया है दोनों को। ठीक है दोस्तों, और इसके अंदर आपने डालना है 3 ग्राम सुहागा शुद्ध किया हुआ, मतलब उसकी खीर बनाई हुई, सुहागे की खीर, फुलिया भी कहते हैं जिसको। भून लेना आंच पे सुहागे को, तो वो फूल जाएगा, जैसे फिटकरी को फुलाते हैं उस टाइप से आपने करना है ये। तो इसको अब हम खरल करेंगे। ठीक है दोस्तों, इसको हम खरल करेंगे। दोस्तों जो सुहागा वो इसके अंदर नहीं मिक्स करना है, उसको अलग से रख लेना है 3 ग्राम निकाल करके। तो इसको अब हम खरल कर लेंगे। इसको अच्छे से चकचान करने के बाद तो अब क्या करेंगे, हमने अदरक का रस लिया है दोस्तों 250 ग्राम। 250 ग्राम अदरक के रस में 3 ग्राम सुहागा का फुलिया। ठीक है दोस्तों, इसको मंद मंद आंच पर अच्छी तरह से पका लेंगे। इसका एक, जब ये रस सूख जाए, ये रस सूख जाएगा, तो आपने क्या करना है, ये रस सूखने के बाद आपने इसके अंदर गुड़ डालना है। ठीक है दोस्तों, गुड़ हो या शक्कर हो, चीनी और चीनी, मिश्री, खांड ये नहीं डालनी आपको, आपने गुड़ या शक्कर ही डालना है। ठीक है, जब ये सूख जाए, तो ये दोस्तों इस प्रकार से सूख जाने के बाद आपने इसमें गुड़ डालना है, या आप शक्कर डाल सकते हो, जो गुड़ वाली शक्कर होती है वो। तो मेरे पास गुड़ है, तो मैंने इसके अंदर गुड़ डाल दिया है। ठीक है, तो आप शक्कर या गुड़ जो भी डाल सकते हो। कितना गुड़ डालना है दोस्तों, इसके अंदर हमने 100 ग्राम गुड़ डाला है। ठीक है, तो 100 ग्राम गुड़ डालने के बाद इसको इस प्रकार से हमने इसका वो बना लिया पानी। इसके अंदर 4 ग्राम अमृतधारा डलेगी अब। ठीक है दोस्तों, अमृतधारा गर्म में नहीं डालनी है, इसको हल्का ठंडा होने के बाद इसके अंदर डालनी है। ठीक है, तो ये हमने जो गंधक और श्रृंग बसम का पाउडर बनाया था, ये उसके अंदर डाल देंगे। दोस्तों आपने पहले इनको छान लेना है। ठीक है, इनको अच्छे से छान लेना है, ताकि इसके अंदर जो भी ऊपर जो इसका कचरा वगैरह हो थोड़ा बहुत, वो ऊपर रह जाए, और मुकद्दर जो इसका चाशनी है वो नीचे आ जाए। ठीक है, तो दोस्तों इस प्रकार आपने ये काम करना है। उसके बाद अब क्या करेंगे, इस पाउडर को, ये पाउडर देख सकते हो आप, इस पाउडर को हम इस बोतल के अंदर डाल लेंगे। ठीक है दोस्तों, इस पाउडर को इस बोतल के अंदर डाल लेंगे, और इसके अंदर हमने डाल लिया है, ये इस प्रकार आप देख सकते हो, हमने इस पाउडर को इसके अंदर डाल लिया है। अब दोस्तों क्या करना है आपने, अब वो रस इसके अंदर ऐड करना है। ठीक है, पहले रस ऐड करेंगे, थोड़ा सा रस बाहर ही रख लेंगे ताकि अमृतधारा के मिक्स करके उसके अंदर डाल लेंगे। तो ये रस हमने डाल रहे हैं हम इसके अंदर। ठीक है दोस्तों, तो ध्यान रहे दोस्तों, आपने हल्का इसको ठंडा कर लेना है। ये अभी थोड़ा बहुत गर्म है, ज़्यादा गर्म नहीं है, इतना गर्म चलेगा। ठीक है दोस्तों, ये हमने डाल दिया है। इसके अंदर अब अमृतधारा डालेंगे। अमृतधारा पहले इसके अंदर डाल देते हैं, थोड़ा इसके अंदर रस वापस डाल देते हैं। इस प्रकार से आपने करना है, ताकि जो कुछ अमृतधारा नीचे चिपक जाए वो भी इसके अंदर मिक्स होकर, तो वो इसके अंदर डाल देंगे। ठीक है दोस्तों, ये हमने अमृतधारा भी इसके अंदर डाल दी। अब इसको दोस्तों अच्छे से मिक्स करेंगे।
ठीक है दोस्तों, अच्छे से इसको मिक्स करेंगे। तो इसको पहले हम बंद कर लेते हैं इसका ढक्कन, अब बस अच्छे से इसको मिक्स करेंगे। मिक्स करना अच्छे से, तो लगभग आप 20 से 25 बार कर सकते हो। ठीक है दोस्तों, तो हमारी ये दवाई तैयार है खांसी की। इसकी डोज मैं बता देता हूँ। अगर किसी को ज़्यादा ही प्रॉब्लम है, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है, तो 3 चम्मच दिन में 3 टाइम। अगर किसी को नॉर्मल दिक्कत है तो 1 चम्मच दिन में 3 बार। ठीक है दोस्तों, अदरक के पानी के साथ लेंगे तो और बढ़िया है, वरना आप गर्म पानी से भी ले सकते हो। ठीक है दोस्तों, चिकनी चीज़ें ठंडी चीज़ें, इन चीज़ों से परहेज करना है। तो दोस्तों, ये हमारी दवाई तैयार हो गई है, तो आप ये करके बना सकते हो इस प्रकार। ये दोस्तों इतना लाजवाब नुस्खा है, जब इंजेक्शन एलोपैथिक दवाइयाँ फेल हो जाती है ना, तब ये काम करता है। तो मैंने बहुत बार आजमाया, आप ये अपने घर पे बना सकते हो, किसी को दोगे तो अच्छा काम करेगा। धन्यवाद।